अस्सलामुअलैकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे किचन में भाई कहवा बन रहा है। कहवे के लिए जो चीज़ें हमें चाहिए वो है काली पत्ती 2 चुटकी, ग्रीन टी बैग आधा टी बैग, मोटी इलायची के चंद दाने, सब्ज़ इलायची 1 चुटकी अजवाइन, दातन थोड़ा सा, दालचीनी का 1 टुकड़ा, 2 कप पानी डाल के आप लोगों ने जो है वो इसमें 2 कप पानी में आपने ये सब चीज़ें डाल के रख देनी है और आप लोगों ने इसको आधे घंटे के लिए पकने के लिए छोड़ देना है। और जब ये पक जाए तो ये 1 कप रह जाए, 1 भी नहीं आधा कप रह जाएगा तो आपने इसको उतारना है। ठीक है, हल्की आंच पे इसको पकने के लिए छोड़ दें। ये जो कहवा है वो है बच्चों को जिनको निमोनिया हो जाता है या जिनकी खांसी नहीं जाती उसके लिए। और इस कहवे को आपने रात के खाने के बाद ही लेना है। इतना कहवा बड़े लोगों के लिए जो टीनेजर्स हैं या उससे बड़े हैं, और ये जो थोड़ा सा कहवा है वो आपने 9-10th एज के बच्चों को देना है। और अगर बच्चा 9th मंथ का है तो आपने उसको सिर्फ 1 चम्मच देनी है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।